अरे बच्चों, ये देखो, हमारा ट्रैक्टर तो तेल और कंघी लेकर के जा रहा है। अरे अरे ड्राइवर साहब, क्या किया आपने? तो हमारा ट्रैक्टर पलटा ही दिया। देखो तो बच्चों, कैसे पलटाया है ड्राइवर साहब ने ये। और तेल कंघी दोनों चीजें गिरा दी इन्होंने तो हमारी। अरे बच्चों, ये देखो कितनी प्यारी वाइट कलर की थार है। अरे अरे अरे, ये गाड़ी पलट गई। अरे बच्चों देखो तो, हमारे ट्रैक्टर के पास आकर के ही ये भी पलट गई है बच्चों। अब क्या करें? चलो जल्दी से जेसीबी वाले भैया को फोन लगाते हैं। अरे अरे अरे, ये देखो, ये स्पाइडरमैन की कार कहाँ से आ गई यहाँ? ये तो अभी नहीं थी। लगता है बहुत तेजी से आई है इधर की साइड से। ऐसा लगता है जैसे इसका कोई पीछा कर रहा हो बच्चों। हाँ। अरे अरे, ये देखो बच्चों, ये तो सुपर कार है हमारी। कितनी प्यारी है। वाह। अरे अरे सुपर कार, तुम गिर जाओगी। अरे अरे अरे, ये भी पलट गई बच्चों। अब क्या करें? लगता है यहाँ का रास्ता ही खराब है। देखो तो, सारी गाड़ियां यहीं पर आकर के पलट रही हैं। हमारा ट्रैक्टर पलटा था सबसे पहले, उसके बाद यहाँ पर ये थार आकर के पलट गई, और फिर ये स्पाइडरमैन वाली कार, और फिर ये रेसिंग वाली कार, सुपर कार। कितनी प्यारी लग रही है बच्चों। हाँ। चलो बच्चों, अरे बच्चों ये देखो, जीप भी आ रही है। लगता है यहाँ पर कुछ ना कुछ गिर गई। देखो तो, लगता है ये दोनों कारें इस स्पाइडरमैन कार का पीछा कर रही थी, तभी तो यहाँ पर आकर के गिर गई है। और ये दोनों भी इसके पीछे से आ गई बच्चों। चलो बच्चों, अब तो जेसीबी को बुलाना ही पड़ेगा। यहाँ पे तो बहुत सारी गाड़ियां गिर चुकी हैं बच्चों। चलो चलो चलो। अरे देखो, एक थार और आ रही है। बच्चों ये देखो, ये तो रेड कलर की थार है, और ये वाइट कलर की है। चलो जल्दी से जेसीबी वाले भैया को बुलाते हैं अब। चलो जेसीबी वाले भैया, यहाँ पर तो बहुत सारी गाड़ियां पलट चुकी हैं। चलो चलो चलो, आपको इन सारी गाड़ियों को सीधा करना है। देखो तो, यहाँ पे बहुत सारी गाड़ियां हैं। चलो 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 जेसीबी वाले भैया, चलो जल्दी से। अब आप ही इन गाड़ियों को सीधा कर सकते हो। चलो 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 जेसीबी वाले भैया, चलो चलो जल्दी से। ये देखो बच्चों, जेसीबी तो हमारी आ चुकी है। चलो अब जल्दी से एक एक करके सारी गाड़ियों को सीधा करते हैं। चलो भैया, जेसीबी वाले भैया जल्दी जल्दी हमारी हेल्प करो इनको सीधा करने के लिए। चलो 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 बच्चों, ये देखो कैसे पलटी हुई है सारी की सारी गाड़ियाँ यहाँ पर। अरे यहाँ पर तो लगता है रास्ता ही खराब है यहाँ का, इसीलिए तो सारी गाड़ियाँ यहीं पर आकर पलट गई हैं बच्चों। देखो, चलो जेसीबी वाले भैया, सबसे पहले हमारा ट्रैक्टर सीधा कर दो। हमारा ट्रैक्टर तो तेल और कंघा लेकर के जा रहा था बच्चों के बाल काटने के लिए। एक आंटी जी ने हमसे मंगवाया था अपने बच्चों के बाल काटने के लिए। उन्होंने कहा था हमें तेल और कंघा ला दो, हम अपने बच्चों के बाल काटेंगे। ये देखो बच्चों, हमारा ट्रैक्टर तो एकदम सीधा हो गया है। चलो अब जल्दी से इसमें कंघी को लोड कर लेते हैं, और तेल को भी लोड कर लेते हैं। चलो चलो बच्चों, जल्दी करो। अरे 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 ड्राइवर साहब, सही से करो। ये देखो बच्चों, कंघी तो हमने लोड कर ली। अब यहाँ पर तेल को भी लोड करेंगे जल्दी से, और उन बच्चों के सिर में तेल डाल करके बाल काटेंगे उनके, फिर उनको बाबू बाबू बना देंगे। हाँ बच्चों, आप भी तेल डाला करो सिर में, और फिर अपने बाल काटा करो, तभी तो बाबू बाबू बनोगे आप भी। अरे अरे, ये तो उठने का नाम ही नहीं ले रही। लगता है बहुत बड़ी है ना,
इसीलिए ये नहीं उठ पा रही है बच्चों। चलो हम इसकी हेल्प करते हैं थोड़ी। चलो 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 जेसीबी, चलो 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 इसको यहाँ पर रख देते हैं। ये देखो बच्चों, हमारा ट्रैक्टर तो रेडी हो गया जाने के लिए। अब चलो जेसीबी, अब तुम इनको भी सीधा कर दो जल्दी से। ये देखो बच्चों, कितनी प्यारी जीप है, ये तो ब्रेजा कार है लगता है। कितनी प्यारी है छोटी सारी कार, बहुत अच्छी लगती है तो मुझे। चलो बच्चों, अब जल्दी से इस बड़ी वाली थार को सीधा करते हैं। ये तो बहुत ज़्यादा बड़ी है, एकदम हेवी वाली थार है। कितनी प्यारी है ये तो, वाइट कलर की इतनी प्यारी थार। और अचानक से गिर गई यहाँ पर आकर के। ये देखो बच्चों, हमारी थार भी सीधी हो चुकी है। तो चलो बच्चों, जल्दी से इसको भी भेज देते हैं। जाओ थार। चलो बच्चों, अब इसको सीधा कर देते हैं यहाँ पर। चलो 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 स्पाइडरमैन की कार, तुम भी सीधी हो जाओ। ये तो बहुत अच्छे से चलती है बच्चों। ये देखो, वाह, ये तो गई। कितनी प्यारी स्पाइडरमैन की कार है ये तो। और ये सुपर कार तो बहुत ही प्यारी है। ये तो बहुत फास्ट चलती है, लेकिन ये तो रोड पर चलती है बच्चों। ये मिट्टी में तो चलती ही नहीं है सही से। चलो बच्चों, अब जल्दी से इस रेड वाली थार को भी सीधा कर देते हैं। चलो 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 रेड वाली थार, ये देखो बच्चों, ये भी सीधी हो गई। चलो अब हम भी अपने घर चलते हैं और ट्रैक्टर को भी भेज देते हैं जल्दी से। उन बच्चों के लिए तेल और कंघी लेकर के जा रहे थे वो। चलो चलो ड्राइवर साहब, चलो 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 बच्चों, जल्दी चलो। हमें तो ये कंघा शीशा तेल पहुंचाना है। जल्दी करो बच्चों, जल्दी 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 करो बच्चों, जल्दी करो। अरे बच्चों, ये क्या देखो तो, यहाँ पे तो स्पाइडरमैन और डोरेमोन दोनों आपस में खेल रहे हैं बच्चों। देखो तो कितना प्यारा है ये डोरेमोन। वाह, चलता भी है ये तो बाइक पर। और ये स्पाइडरमैन बच्चों देखो, ये भी बहुत प्यारा है। वाह, ये दोनों तो आपस में खेल रहे हैं अपनी अपनी बाइकों से। चलो चलो बच्चों, हम भी चलते हैं जल्दी से, हमें भी देर हो रही है। चलो जल्दी चलो ड्राइवर साहब, जल्दी चलो, जल्दी से मुड़ाओ ट्रैक्टर को। चलो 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 भाई, चलो भाई, चलो भाई, चलो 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 जल्दी से। अरे हमें तो बहुत देर हो चुकी है। अरे बच्चों, यही है वो आंटी जी जिन्होंने मंगवाया था। चलो बच्चों, ये देखो इनके बच्चे ये बैठे हैं। एक बच्चा तो इनका गाय के ऊपर बैठा हुआ है बच्चों। देखो तो कितनी प्यारी गाय है इनके पास। अरे, दो गाय तो इनकी यहाँ पर चारा खा रही हैं बच्चों। देखो, एक ये है और एक ये वाइट कलर की है। वाह आंटी जी, ये आप ही ने मंगाया था क्या तेल?